अभी जो हम यहाँ पर पहुँचे हैं ये 5 स्टार का वोल्टास का 1.5 टन का इन्वर्टर का है। इसमें क्या है कि ये एसी कहीं से शिफ्टिंग होके आया है। ये एसी जो है हमको यहाँ पर लगाना है। ये कूलिंग कॉइल जो है सर कल ही लगाए हैं न्यू, लेकिन न्यू लगा के यहाँ पर वो फिटिंग नहीं करवाए, क्योंकि सर बोल रहे थे कि जो आया था हमको थोड़ा लगा कि वो नया बंदा है, इसीलिए उससे नहीं करवाएं। तो यहाँ फटाफट हमने जेट पंप लगा के और यहाँ पर सर्विस करने लगे, क्योंकि इसका एवापोरेटर कॉइल तो नया लगा था, लेकिन कंडेंसर कॉइल में बहुत ज़्यादा गंदा था। तो एवापोरेटर में भी हल्का पानी मार दिए और यहाँ पर बेहतरीन से फिर पन्नी वगैरह फाइनल हमारा यहाँ पर सर्विस वगैरह हो गया और अच्छे तरह से कैबिनेट वगैरह लगा के फिर यहाँ पर ऊपर भी अच्छे तरह से गत्ते वगैरह भी लगा दिए। यहाँ पर इसमें क्या प्रॉब्लम था कि इसका जो फ्रेम बना हुआ था वो लोहे के जाली था और इसमें लगने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा था, क्योंकि जाली को फिर अभी निकालना पड़ा। उसके बाद फिर यहाँ पर इंस्टॉलेशन किए विंडो का। यहाँ पर फाइनल हमारे यहाँ पर इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो गया है और लुकिंग भी देख सकते हैं, गत्ता वगैरह लगा के और अच्छे से टेप लगाए और अच्छे से यहाँ पर दिखने लगा। उजड़ा पजड़ा कहीं से भी नहीं है और बेहतरीन कूलिंग कर रहा है। फिर मिलते हैं अगला साइट पर।